कई बार खांसी ऐसी हो जाए किसी को कि खांसते खांसते चेहरा लाल पड़ जाए, वूपिंग कफ, चेहरा एकदम लाल, और खांसी शुरू हो तो रुके ही ना, 2-3 मिनट खांसते रहो। ऐसी खांसी में अदरक ले लो आधी और उसको भून लो, आग में भूनो। आग जलाओ गैस बर्नर पे, उसमें अदरक को चिमटे में पकड़ के भून लो। जब वो भुन गया तो उसको हल्दी में डाल दो, हल्दी पाउडर, पिसा हुआ हल्दी, तो हल्दी उसमें चिपक जाएगी और वो हल्दी चिपका हुआ अदरक जैसे ही मुंह में रखोगे 1 मिनट में खांसी बंद हो जाएगी, 1 ही मिनट।